अल्लाह दा बंदा कम काम तो दू ना बच्चे कड्ढी पई होया तोती सही गल है मैं हाँ अल्लाह दा बंदा तोती दे बगैर तोता बच्चे कर सकदे आप सोच आयो मर जा हाँ है मैं यार आई को आद अपना तोती रखो बच्चे करसी अल्लाह दा बंदा मौसम को झलने ना तो बच्चे वेच छोड़ी बस हाँ है मैं हाँ कोई जरूरी तो नहीं था रखना बड़ा वेच छोड़ हाँ होमन जरूरी हालात को आगो सीधी दे ना यार आगो तेरी मर्जी है रखे तो भावे न रखे वो तेरी है लेकिन वैसे वो सही तो जरूरी है कमी है समझी न रखे